ये लड़की पानी के अंदर से एक काले पन्नी को निकालती है और जब उसे खोलकर देखती है तो उसमें एक प्यारा सा कुत्ता होता है जिसे ये अपने साथ स्कूल लेकर चली जाती है। लेकिन ये चीज उसकी फ्रेंड को अच्छी नहीं लगती है, इसलिए वो लड़की के खिलाफ गलत वीडियो बनाकर उसे बदनाम करना चाहती थी। तभी लड़की देखती है कुत्ते की तबीयत और खराब होते जा रही है, जिससे वो कुत्ते को लेकर चली जाती है। और जब ये मस्ती में फोन चला रही होती है तो एक लड़का इसके ऊपर छतरी लेकर खड़ा हो जाता है। अगर वो ऐसा नहीं करता तो सारा रंग वाला पानी लड़की के ऊपर गिर जाता। फिर ये लड़की नीचे आकर बोलती है, तुमने इसे क्यों बचाया? आज होली के रंग से इसे रंग देती है। ये सुन लड़की उसे धक्का देकर वहां से चली जाती है।